आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि यार आपको अपने बाइक की जो हेडलाइट है उस पर जो येलोनेस जो हो जाती है, आपको पता ही है कि आपका बाइक जब पुराना होता है तो उस पर जो डस्ट जमा हो जाती है उसके जो हेडलाइट है उस पर, तो ऐसे येलोनेस जैसा हो जाता है जो हमारी लाइट है उस पर हेडलाइट पे। तो वो कैसे हटाया जाए और उसको अच्छे पहले जैसे कुछ कैसे बनाया जाए वो मैं इस वीडियो में बताऊँगा। तो गाइस एंड तक देखना वीडियो को, और चैनल पर न्यू है तो यार सब्सक्राइब करके ही जाएगा, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं बहुत सारे डालता हूँ। और स्प्लेंडर का मॉडिफिकेशन का वीडियो मैंने पहले भी डाला हुआ है, तो आपने नहीं देखा तो फटाफट से देख लीजिएगा। और इस पूरे वीडियो में आपको डिटेल में बताऊँगा और मैं थोड़ा करके भी दिखाऊँगा सब कुछ, तो बने रहेगा। और चलिए मैं स्टार्ट कर रहा हूँ वीडियो को। तो गाइस यहाँ पे हम सबसे पहले इसको जो हमारा का जो आगे का हेडलैम्प है उसको साफ़ करेंगे। तो चलिए करता हूँ साफ़ पानी से। यहाँ पे पानी डाल दिया हमने और इससे साफ़ किया हेडलाइट को। और उसके बाद बारी आती है हमारी इस टूथपेस्ट पे। यहाँ पे मैंने कोलगेट का ही लिया, ये देख जाएगा। यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ, लगा देता हूँ सभी जगह पे थोड़ा थोड़ा। और लग चुका है यहाँ पे। और कोई भी ओल्ड टूथब्रश है हमारा, उससे हमको साफ इसको घुमाना है इस तरह से। और 200 से 300 बार तक घिसने के बाद भाई हमको इसको साफ कर देना है। इससे थोड़ा लुक आएगा खरा, मगर इसके बाद हमें कोई भी पॉलिश ले लेनी है यार। कोई भी पॉलिश से फिर से उस पर करते जाना है। तो 200 से 300 बार घिसने के बाद फिर ये पानी डालना है उसके ऊपर। देख लेते हैं अभी क्या होता है। प्रोसेस पूरी होने के बाद भाई देख लो, अब थोड़ी शाइनिंग पड़ चुकी है और उस पहले जैसा जो नया आता है वो हेडलाइट जैसे ही दिख रहा है। ओके, देख सकते हो वो क्या है, ये इधर से भी देख सकते हो। अच्छा हो गया है, पहले से बहुत अच्छा है। इससे लाइटिंग ज़्यादा होगी, अगर आप अंधेरे में इसको देखेंगे तो लाइटिंग बहुत ही अच्छी होगी। और बहुत ही अच्छा हो गया पहले से बहुत ज़्यादा। और इसको बैक लाइट में भी आप ट्राई कर सकते हैं, आप देख सकते हो